सूर्यमुखी का किरा प्यारा सीन माशाल्लाह, क्या बात है। तो सारे पास आवाम तकरीबन शुरू थी कि गुआरे वावण, बाजरे यानी माल वत इंशाल्लाह यके फिरावां को टाइम रह जितने को यूट्यूबर हैं या जितने को मिलना चाहते हैं तो इंशाल्लाह माशाल्लाह तकरीबन हाल 11:30 का टाइम थींदा पे ते बदल आवना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद करें तो सारे खैरियत नाल सो आज दा प्यारा ते मज़ेदार जिहा व्लॉग करें। व्लॉग शुरू करने तो पहले जिन्हें भरा मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी कर सब्सक्राइब ते बात करें आज दी मज़ेदार वीडियो शुरू। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, रात तकरीबन 9-10 बजे सारे को बारिश आई और बारिश माशाल्लाह चंगी थी गई, जिमें चंगी बारिश होंदी है। तो सवेरे नाल सूर्यमुखी का किरा प्यारा सीन माशाल्लाह, क्या बात है। तकरीबन फुल निकल गए सूर्यमुखियां दे, कुछ रह गए कुछ तो निकल गए माशाल्लाह। बड़ा प्यारा सीन नहीं पी क्योंकि हाले थोड़ा फर्स्ट टाइम है पक्खा इंदा तला है, जिस टाइम भी सूर्य निकलता सी तो माशाल्लाह ये अपने रंग रूप आँदी वैसी। बाकी दोस्तों व्लॉग दे नाल इंशाल्लाह नाल मिलते हैं। अज तो बात इंटरेस्टिंग माहौल बन सी, व्लॉग इंटरेस्टिंग तो माहौल इंटरेस्टिंग क्योंकि एक बारिश आई पी किरा प्यारा सीन माशाल्लाह। बाकी दोस्तों फर्स्ट टाइम सूरज नहीं निकला, ये हुण सूरज निकलदा वा बदलों के विचों, लेकिन फर्स्ट टाइम कान है। उम्मीद है भी वत छावे सी क्योंकि बारिश तकरीबन 5 ध्याड़े दस आ गए थल दे विच बखर दे एरिए तो एक ध्याड़ गुजर गई, 4 ध्याड़े रह गए हाले। तो उम्मीद है वत किराओ न किराओ बदल आए, बारिश तलवी साइड ते ना गर्दिश जी है, बदलों की गर्दिश है। तो उम्मीद है वत किराओ बदल ठा थी सन क्योंकि कन्फर्म दसें जे 80% था उस टाइम बारिश पक्की आती, रात असें दसाई ने बारिश तब इवें 2-3 मिनट गुजरे कि बारिश आ गई। 10 बजे की बारिश दसाई, 10:05-7 की बारिश शुरू थी गई। तो बाकी हुण दसें पे 12 बजे की, तो हुण टाइम थी पे 7:30-8 का। तो उम्मीद है भी बारिश आसी अज लाजमी। बाकी दोस्तों इवें चंद दिहाड़े, सिर्फ चंद दिहाड़े यानी एक हफ्ते का सिर्फ टाइम रहो चा मैं तकरीबन फ्री थी गया। कुछ मेरी सिर्फ ना मिसे चावण रह गए और भूँ कट्ठे करने रह गए, यानी तूड़ी कट्ठा रह गई। बस इंशाल्लाह इवें चंद दिहाड़ों के कट्ठा कर ना, बाकी मैं थी वैसा बात फ्री वाला यके फिरावां को टाइम रह जितने को यूट्यूबर हैं या जितने को मिलना चाहते हैं तो इंशाल्लाह यक्का नूं बकायदा था क्योंकि सारा बिरावां का पहला मैसेज ही होंगे कि अस को मिलना है। तो इंशाल्लाह मैं काफ़ी बिरा ऐसे जिन्हें मैं रिप्लाई भी दिता है कि चंद दिहाड़ा तक मैं फ्री थी वैसा बात इंशाल्लाह जिमें आखसो उमें करे मुहब्बत ही दुआवां ही सारा काम थारे नाल ही इंशाल्लाह। तो थाकू ना मिलूँ तो बात सारा जीवन का क्या फ़ायदा। एक सब तो बड़ी खुशी इंसान की होती है कि बंदा कहीं को खुश करे, सब तो बड़ी ग्रेट चीज़ है, खुशी है या एक इज्जत है कि एक बंदा मिले खुश थी कि आखिर यार मैं को तेरे मिलने नाल बहुत खुशी थी। इस तो बड़ी खुशी क्या होती है यार इंसान की। सिर्फ चंद दिहाड़ा की ज़िंदगी है, इखलाक मुहब्बत प्यार सलूक यही चीज़ चलती है। किस टाइम मौत का फरिश्ता आ वे चल भाई अगर जुलूँ तो ना सी दिता इन कीता उन कीता सी, लेकिन नाराज़ नहीं थी होना। चंद दिहाड़े सिर्फ चंद दिहाड़े इवें एक हफ्ता रहो चा तो हफ्ते के मैं इंशाल्लाह काम अपने कंप्लीट करना वत इंशाल्लाह फ्री हाँ जितना आखसो जिमें आखसो इंशाल्लाह भाइयों को बाकायदा मिल सा। और बाकी बाहर दे मेरे टूर ही इंशाल्लाह जितने मेरे टूर तकरीबन 2 महीने जेडे रह गए ना, एक रमज़ान वाला महीना और एक महीना जेडे रह गए इंशाल्लाह यके पूरे करे सा अपने क्योंकि घर वालों में पहले दसा दिता भी हुण काम करवा गए ना वत में गुनाह है माशाल्लाह। तकरीबन हाल 11:30 का टाइम थींदा पे ते बदल आवना शुरू थी गए, तकरीबन 4 जबेरे बदल कट्ठे थी गए ते सूरज भी छप गए। तो उन्हें 12 बजे की बारिश तो सही आई नेट वाला, लेकिन 11:30 थी पे आधा घंटा पहले बदल आवना शुरू थी गए। उम्मीद है 12 बजे बारिश ठा थी सी। दोस्तों माशाल्लाह बड़ा प्यारा मौसम और बड़ा प्यारा सीन बन गई है बारिश, लेकिन गानी आई मौसम बड़ा प्यारा बन गया। तो सारे पास आवाम तकरीबन शुरू थी कि गुआरे वावण, बाजरे यानी माल वास्ते यानी जानवरों वास्ते, तो गुआरा भी जानवरों वास्ते। लेकिन मैं को एक अज बंदे शक पे हो ना यानी जेड़ा चना रकबा उनके ना गुआरा सट के तवा मरेंदा वधाए
तो मैं पूछा है लेकिन मैंने कन्फर्म नहीं थी अभी रखना गोरा वहा गया या नहीं वहा गया। लेकिन यार मौसम नहीं गोरे था क्योंकि वो गर्मी पौनी तो गोरा सड़न लग गई थी। अगर बारिशा लगती रही तो बात तो ठीक है, लेकिन जो माल वास्ते वहने वो यानी पिलावा वहने वो पानी शानी लगता रहता वो ठीक थी वेंदे। लेकिन आवाम एमरजेंसी खड़ी है फुल। बई बारिश आती है ना जेडे रकबे गुआरा वाले ने गुआरे वहा दे तकरीबन उम्मीद है। तो बाकी उम्मीद है भाई इतना जिथा मैं आया खड़ा जो मैं ट्रैक्टर की वीडियो दिखाई इतना वो तिल वाहूँ तिली छोटी तिली, बल्कि एक तो तिल वड्डा होंदा ना, एक तिली होंदी छोटी। काफ़ी रेट है तकरीबन मैं ना होंदी 22,000 तो बोरी है इस टाइम मौजूदा रेट होंदा है। या तिली वहंदे पेन तो या मूंगा वहंदे पेन, मेरे को कन्फर्म नहीं था क्योंकि चाचा होने रकबे थे इवें मैं अचानक वहंदा पे मैं आके चलो छुआ ना गाल गा लाई वञा छुआ ना लाई थोड़ा काम हो गया ट्रैक्टर ते दूसरे चक्कर रह गए बात उन्होंने गाल करके तो मैं शूट करे साहब ने घर कान जोड़ा थोड़ा था मैं की जोड़ा तू बैठी है थी बड़ा कुछ चबल बंदा यार ये प्राय हुक्का तेरा आके तू पी तू ते तोड़ा बाती है चल मुंडे खर सूटा मार ओ खैर हवे हां धुआं तो नहीं निकलता हो मार का पितरेर गिना हुक्का से दुकान ते रख गई ये चाह के ते बलो को अपनी इथा सेल्फियां ते वीडियो बनाते बैठे पे शीशे वाला हुक्का पींदे बैठे हैं असां। वाह भाई वाह, बल्कि ये दूजा यार हाँ वो एक बड़े तमाकू नहीं था मोटा तमाकू सेम लगता है मोटा तमाकू वाला है। हाँ क्या बात है इनके बीच कैसे पाओ तो सही रखना हो इसी साइड के रखना हो तो तिली लाओ कैसे भी साइड के तिली ला साथ ए मत जिम्मे लगे मरे ओरा वाला हेलो कमरे बना लगी प्राय हुक्का थी जो जिम्मे लगसी मार का चेक करो हुक्का वैसे ये ठीक है ना मैं चेक करा उतरी खैर हे कैसे हो गए तो बक्के तो उम्मीद है दोस्तों आज वाला व्लॉग पसंद आया मिल से इंशाल्लाह अगले व्लॉग दे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो मौसम फुल ख़राब थी गए तो फुल इवें बस मेरे को लगता है बारिश आने वाली है तो बारिश जिले शुरू थी गई तो सर्विस लगी हुई सी मेरा व्लॉग अपलोड न थी सी तो मैं क्यों नहीं व्लॉग दी एंड करा तो जल्दी वीडियो अपलोड करा तो मिलते दोस्तों इंशाल्लाह अगले व्लॉग दे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।